बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ एक इंतहाई आसान घरेलू टोटका शेयर करूंगा हिचकी के लिए। हिचकी का मर्ज़ नहायत ही तकलीफ़देह मर्ज़ होता है। जो मैं टोटका आपके साथ शेयर करूंगा इंशाल्लाह इसका एक ही बार का इस्तेमाल अल्लाह के हुक्म से हिचकी को ख़त्म कर देगा। आपने इस तरह करना है, आपने लेना है बरगे बांसा। आम पहाड़ी ज़ुबान में इसे बैकड़ भी कहा जाता है। इसके पत्ते लें और जलाकर इसकी राख बना लें। एक चम्मच शहद लें, उसमें एक चुटकी वो राख अच्छी तरह हल करके मरीज़ को दें। इंशाल्लाह एक ही खुराक देंगे तो अल्लाह के फ़ज़ल से हिचकी का अर्ज़ा ख़त्म हो जाएगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह पाक सबका हामी व नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।